अस्सलाम वालेकुम। आज हम खड़े हैं कंस्ट्रक्शन साइट के ऊपर और आज हम देखेंगे 5 कौन से ऐसे मटेरियल हैं जो हमारी कॉस्ट को जो है इफ़ेक्ट कर सकते हैं और बहुत सारे पैसे जो है हमारे कंस्ट्रक्शन के दौरान बचा सकते हैं। आप जैसे देख रहे हैं बीम, यहाँ पे इसके ऊपर एक्जैक्टली जो है वो पार्टीशन वॉल्स आनी है। तो हम देखते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ हम यूज़ करें जिसकी वजह से हमें सबसे ज़्यादा बेनिफिट हो और हमारी कॉस्ट जो है वो कम से कम बिल्डिंग के ऊपर आए, यानी कि लागत जो है वो कम आए। तो फ्लाई ऐश ब्रिक, इसके बेनिफिट्स क्या हैं? 20% जो है वो रेड कलर की जो ब्रिक है उससे सस्ती पड़ती है हमें, स्ट्रॉन्ग होती है और इको फ्रेंडली होती है, यानी कि इसके बेसिक जो है वो 3 फ़ायदे भी हैं और ये 20% जो है वो हमारी कॉस्ट को इफेक्ट करती है और वो हमारी बचत करती है।